हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए फिर एक नई वीडियो लेके आया हूं। आज का हमारा टॉपिक है एबनॉर्मल साउंड ऑफ कंप्रेसर। फ्रेंड्स, हमारे पास जो एसी एयर कंडीशनिंग होते हैं उनके अंदर कंप्रेसर जो इस्तेमाल होता है, जो बड़े तौर पे थोड़े सेंट्रल कंप्रेसर होते हैं, सेंट्रल एयर कंडीशनिंग यूनिट के कंप्रेसर होते हैं, वो थोड़े काफी बड़े होते हैं। तो जब कभी हमारे पास उनको हम चेंज करते हैं तो किसी वजह से हमारे पास वो एबनॉर्मल साउंड करने लगते हैं। तो या कुछ एक प्रॉब्लम की वजह से वो अब नॉर्मल साउंड करने लगते हैं। तो उसमें से एक वजह को आज हमारे जो प्लांट में हुई है उसके रूबरू मैं आपको कराना चाह रहा हूँ। तो हमारे पैकेजिंग एयर कंडीशनिंग होती है, जो वन ऑफ द टाइप होती है एयर कंडीशनिंग की। और फ्रेंड्स, इसके लिए अगर आपने मेरी पहले वीडियो नहीं देखी तो मैं आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर उसको देख सकते हैं। तो मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको वो तरीके जो वजहें हो सकती हैं और जो वजह वहां पे उस वक्त थी उसके बारे में आपको बता देता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा वीडियो। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता देता हूँ कि हुआ क्या था। ये हमारे पास एक पैकेजिंग यूनिट है, ये इसका ब्लोअर है जिस वक्त मोटर चल रही है। हमने इसको जैसे स्टार्ट किया, हमारे पास ये 3.4 एम्पियर ले रही थी स्टार्टिंग में। और ये जो भी आपने देखा वो हमारे पास इसका रिमोट था, जहाँ से हम इसकी सेटिंग करते हैं और आउटपुट देखते हैं कि क्या आ रहा है। इनपुट आउटपुट के लिए इसको HMI भी कह सकते हैं आप। तो फ्रेंड्स, हमारे पास ये इसका कंट्रोल पैनल है। नीचे जो नीचे वाले इसके 3 पार्टीशन होते हैं। सबसे ऊपर ब्लोअर होता है, बीच में एक कंडेंसर होता है, इवेपोरेटर होता है, और हमारे पास इसके बाद नीचे कंप्रेसर होता है और इलेक्ट्रिकल पैनल होता है। तो हमारे पास इलेक्ट्रिकल पैनल में यहाँ देखिए हमारे पास 3.3 एम्पियर ले रहा है। फिलहाल सिर्फ ब्लोअर चल रहा है। जब हम किसी पैकेजिंग यूनिट को स्टार्ट करते हैं तो स्टार्टिंग में सिर्फ उसका ब्लोअर चलता है। 3 मिनट तक वो जो है ब्लोअर चलेगा। उसके 3 मिनट ब्लोअर चलने के 3 मिनट बाद जो हमारे पास है कंप्रेसर जो है टेम्परेचर के हिसाब से पिकअप ले लेता है, कंप्रेसर चलता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हुआ ये था कि जो पहले हमारे पास जो कंप्रेसर था उसको वो किसी वजह से खराब हो गया था। तो जब हमने उसके बाद कंप्रेसर को चेंज किया तो जो नए लड़के थे उन्होंने वो कंप्रेसर जब चेंज किया तो उसके बाद वो एबनॉर्मल साउंड देने लगा था। अब वो किस तरह की एबनॉर्मल साउंड देने लगा था वो भी मैं आपको अभी सुनाता हूँ। तो जैसे अभी आपने इस क्लिपिंग में एबनॉर्मल साउंड सुनी, अगर मैं इसको थोड़ी देर और चलने देता तो ये शायद से खराब हो जाता कंप्रेसर भी हमारा। तो अब हमारे पास हमने इसमें क्या किया, हमने जब फाइंड आउट किया तो इसके जो कंप्रेसर के थे, जो वो रोटेशन थी जिसको हम कहते हैं चक्कर, वो उल्टे हो गए थे। क्योंकि हमारे पास जो उन लड़कों ने फेस सीक्वेंस लगाया था वो गलत कर दिया था इसको फिट करते टाइम। तो जिसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा था। तो हमने इसके फेस सीक्वेंस को हमने चेंज किया और उसके बाद हमारे पास ये इसकी साउंड जो है वो ठीक हो गई, ये नॉर्मल चलने लग गया। उसमें भी फ्रेंड्स हमारे पास क्या होता है कि पहले जो उन लड़कों ने जो किया, उन्होंने जो फेस चेंज किए वो उन्होंने हमारे पास स्टार्टिंग में ही से फेस चेंज कर दिए। जो स्टार्टिंग होती है वहां से फेस चेंज कर दिए, जिसकी वजह से क्या हुआ कि ब्लोअर के भी रोटेशन जो है चेंज हो गए थे। जैसे कि आप लोग जानते ही हो कि 3 फेस में अगर आपको किसी मोटर के रोटेशन चेंज करने हैं तो आपको कोई 2 फेस पलट देने होते हैं, इंटरचेंज कर देने होते हैं। वही उन लड़कों से गलती ये हो गई कि उन्होंने स्टार्टिंग में इसके फेस चेंजेस कर दिए, जिसकी वजह से ब्लोअर के भी उल्टे हो गए। जिसको बाद में रेक्टिफाई करने के बाद जो है एक और प्रॉब्लम आ गई थी, क्योंकि फिर ब्लोअर उल्टा चलने लग गया था। तो उसको हमने आइडेंटिफाई किया और उसके बाद हमने उसको वहां से ठीक किया स्टार्टिंग से। और हमने जो है फेस चेंज सीधा हमारे पास कंप्रेसर के टर्मिनल पे किए, जिसकी वजह से सिर्फ कंप्रेसर के हमारे पास जो फेस सीक्वेंस था उसको ठीक किया हमने, नॉर्मलाइज किया। और उसके बाद जो चलने की जो साउंड है वो मैं आपको सुनाता हूँ। तो देखा, आप सुनिए आपने वो साउंड, ये होती है कंप्रेसर की नॉर्मल साउंड जब वो स्टार्ट होता है 3 मिनट के बाद जब ब्लोअर चलता है। तो फ्रेंड्स, ये हमारे पास जो छोटी मोटी गलतियां होती हैं जो कंप्रेसर के या किसी भी किस्में हम जब फेस रिवर्सल कर देते हैं तो हमें इन गलतियों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि ये छोटी छोटी गलतियां जो हमारी आके बहुत बड़ी मिस्टेक बन सकती हैं और कोई हादसा भी हो सकता है और नुकसान हो जाता है। अगर एक और कंप्रेसर खराब हो जाता तो उसका भी नुकसान था। थैंक यू फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, आपको कुछ जानकारी मिलेगी और आपकी कुछ फ्यूचर में हेल्प हो पाएगी। थैंक यू फ्रेंड्स एंड हैव अ नाइस डे।